بہت شکریہ آج کیونکہ مختلف ٹی وی چینل سے بار بار رابطہ ہو رہا تھا اور ٹیلی فونز آ رہے تھے کہ جو آج ڈیسیژن آیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا سنی اتحاد کاؤنسل کی جو درخواستیں تھیں ان کے سامنے اس کے بارے میں آپ اپنا ویو پوائنٹ دیں تو میں نے کہا کہ زیادہ بہتر ہے کہ آپ سب سے اکٹھے بیٹھ کے بات کر لی جائے انڈیویجولی پھر بار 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 وہی چیزیں ریپیٹ ہوں گی قانون کے ایک طالب علم کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری عدالتیں ہیں آف کورس اگر آپ ان کا اوتھ بھی دیکھیں اور جو ہمارا سٹرکچر ہے آئین کا اس کے تحت عدالتوں نے فراہمی انصاف کرنی ہے لیکن آئین اور قانون کے تابع اور آئین اور قانون کے عین مطابق تو آج کا جو ڈیسیژن ہے اس میں آپ سب کو معلوم ہے کہ درخواست گزار تو تھی سنی اتحاد کاؤنسل اور اس کے ساتھ ایک دوسری درخواست تھی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو ویمن ونگ کی پریزیڈنٹ ہے کنول شوزب صاحبہ ان کی درخواست تھی جسے ہمارے دوست سلمان اکرم راجہ صاحب پرسو کر رہے تھے لب لباب اس لٹیگیشن کا یہ تھا جو کہ الیکشن کمیشن سے شروع ہوئی پھر یہ پشاور ہائی کورٹ میں گئی اور پھر یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئی لب لباب یہ تھا کہ جو آئین کے آرٹیکل 51 اور آئین کے آرٹیکل 106 کے تحت جن انڈیپینڈنٹ لوگوں نے 8 فروری 2024 کے جنرل الیکشن میں کامیاب ہونے کے بعد سنی اتحاد کاؤنسل کو جوائن کیا یہ سیٹس سنی اتحاد کاؤنسل کو جانی چاہیے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک ڈیسیژن کیا جس میں انہوں نے آئین کے آرٹیکل 51 اور آئین کے آرٹیکل 106 الیکشن ایکٹ کی دفعہ 104 اور متعلقہ رولز کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کہا کہ سنی اتحاد کاؤنسل ایک ایسی سیاسی جماعت ہے جس نے نہ انتخابات میں حصہ لیا اور اس وجہ سے ایک سیٹ بھی نہیں جیتی انہوں نے اس لیے یہ ان سیٹس کے حقدار نہیں ہیں اور جو لوگوں نے سنی اتحاد کاؤنسل کو جوائن کیا وہ فار دی پرپزز آف آرٹیکل 51 اور آرٹیکل 106 آزاد امیدوار کنسیڈر ہوں گے تو انہوں نے جو پاسٹ پریسیڈنٹس تھیں 2002 میں یہ قانون نافذ کیا گیا 17ویں ترمیم نے اس کو پروٹیکٹ کیا تب سے لے کے آج تک یہ ہمیشہ پریکٹس رہی ہے اور قانون کی منشا بھی یہ ہے کہ ہر اسمبلی میں جب نو منتخب اراکین آتے ہیں تو پولیٹیکل پارٹیز کو آزاد اراکین جوائن کرتے ہیں جو آزاد اراکین باقی بچ جاتے ہیں انہیں منحہ کر کے یہ سیٹس باقی سیاسی جماعتوں میں متناسب نمائندگی کے پرنسپل پہ بانٹ دی جاتی بہر کیف انٹرسٹنگلی آج جو ڈیسیژن آیا ہے 8-5 سے بڑے ادب سے میں عرض کروں گا میں بھی اس کے جو ان ڈیپتھ مطالعہ کریں گے جب تفصیلی فیصلہ آئے گا لیکن شارٹ آرڈر کی حد تک یہ بات سمجھ آئی ہے کہ ریلیف مانگنے تو آئی تھی سنی اتحاد کاؤنسل اور اس کو سپورٹ کیا دوسری پٹیشن جو کنول شوزب صاحبہ کی تھی پی ٹی آئی تو فریق نہیں تھا مقدمے نے اور نہ ہی پی ٹی آئی نے یہ سیٹس کلیم کی کلیم تھا سنی اتحاد کاؤنسل کا اس کو یکسر پرے کر دیا گیا کیونکہ جو آئینی سکیم ہے وہ بہت کلیئر ہے یہ ایک ایسا کام تھا جو کہ وہ سارے اراکین اسمبلی کر چکے تھے جو اب ریورس نہیں تھا ہو سکتا ہے ارریورسیبل تھا کہ وہ اپنے ڈیکلریشنز دے کے پارلیمان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ ممکن نہیں تھا ان کے لیے لیکن جو بادی النظر میں ریلیف دیا گیا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو دے دیا گیا جو کہ نہ تو درخواست گزار ہیں نہ انہوں نے یہ ریلیف مانگا نہ انہوں نے یہ تقاضا کیا اور قانون کا یہ بھی منشا ہے کہ سپریم کورٹ جب 185(2) میں 185 میں جب سپریم کورٹ آف پاکستان کسی کیس کا جائزہ لیتی ہے تو عدالت ان پلیڈنگز کی حد تک ہی محدود ہوتی ہے عام طور پہ جو کہ لوور کورٹ سے ان تک پہنچتی ہیں پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ 5-0 کی اکثریت سے آیا تھا اس فیصلے میں تو پاکستان تحریک انصاف کا کلیم نہیں تھا اور الیکشن کمیشن نے جو سیٹس ریزرو سیٹس دی تھیں جن سیاسی جماعتوں کو ان سے منسلک جو ایم این ایز اور ایم پی ایز تھے خیبر پختونخوا اسمبلی میں پنجاب اسمبلی میں صوبائی اسمبلیوں میں سندھ اسمبلی میں اور قومی اسمبلی میں ان میں سے میں اگر یہ کہوں کہ 80% جو اراکین اسمبلی ہیں ریزرو سیٹس پہ وہ عدالت کے سامنے نہیں تھے جن کو پہلے معطل کیا گیا اور آج وہ جو نوٹیفیکیشن تھا ان کو ڈکلیئر کرنے کا
वो यकसर उसको सेटिसाइड कर दिया गया, हालांकि कानून ये कहता है कि आप किसी को नोटिस दिए बगैर, किसी का मौकफ़ सुने बगैर उसकी सुनवाई तब तक नहीं समझी जाएगी कि इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक है, जब तक कि वो प्रोसीडिंग्स का हिस्सा नहीं बनते और वो आके अपना मौकफ़ पेश नहीं करते। तो ये बात भी हैरान कन थी, और इस बात का इजहार जो नोट दिया है जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने, उन्होंने किया कि क्योंकि जो MPAs और MNAs मुंतखब हो चुके हैं, ख़वातीन और अकलीती अराकीन, वो हमारे सामने नहीं है उनकी अक्सरियत, तो इलेक्शन कमीशन उन्हें सुने असर नौ और वो अपने फ़ैसले पे अगर नज़रसानी करना चाहे तो वो कर ले। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ जो देखी गई है वो ये है कि PTI के ख़ुद ही ये अक्स किया गया है कि 80 के करीब अराकीन हैं जो कि PTI के हो सकते हैं, और उनमें से शायद 39 हैं या 41 हैं, 39 लोग हैं जिन्होंने किसी ना किसी मरहले पे अपने नॉमिनेशन पेपर्स में ये लिखा कि उनका ताल्लुक पाकिस्तान तरीके इंसाफ से है, एक ऐसी जमात से जिसने इलेक्शन एक्ट 215 के तहत अपने इंतखाबात ना करवा के अपना निशान जो है वो हासिल ना कर सकी, उसकी गवर्निंग बॉडी ही नहीं थी। और आज तक का ये सेटल्ड रॉ है, और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सेनेट के इंतखाबात में इन हालात का सामना था, जब मियां नवाज शरीफ को पार्टी सदारत से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हटाया तो जो टिकट्स उन्होंने जारी किए थे पार्टी ने, वो टिकट्स भी नॉल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिए गए, और हमारे जो 2018 की सेनेट के अराकीन थे वो आज भी अगर आप वेबसाइट पर जाएँ तो वो उनके सामने इंडिपेंडेंट लिखा हुआ है, क्योंकि वो रिटर्न होने के बाद ये फैसला आया था और उनको वो 3 दिन की मियाद भी गुजर चुकी थी। तो हिस्ट्री में जाते हुए तकलीफ़दह बात यह है मेरे लिए बतौर एक कानून के और आइन के तालिब इल्म के, कि अपेरेंटली ये लगता है कि आइन के आर्टिकल 51 और आर्टिकल 106 की तशरीह होने की बजाय महसूस ये होता है कि जैसे उन्हें रीराइट कर दिया गया है, सारे नौ तहरीर किया गया है, क्योंकि उसमें तो जिक्र है कि वो पॉलिटिकल पार्टी जो इलेक्शन में मुकम्मल तौर पर हिस्सा लेती है, ये सब लोगों को मालूम है कि इन लोगों ने अपने अपने निशान लिए और इनमें से बहुत सारों के नॉमिनेशन फॉर्म्स जो हैं उनके साथ कोई टिकट कोई सर्टिफिकेट नहीं था लगा हुआ, वो शायद चंद लोगों का था, लेकिन बाकी ने किसी ने ये जहमत गवारा नहीं की, उन्होंने अपनी चॉइस से ये निशान लिए, फिर जीतने के बाद उन्होंने इलेक्शन कमीशन में या उन्होंने पेशावर हाईकोर्ट में और या इन प्रोसीडिंग्स में सुप्रीम कोर्ट के सामने उन 80 अराकीन ने ना वो खुद पेश हुए ना उन्होंने बयानात हल्फी जमा करवाए कि हमारा ताल्लुक पाकिस्तान तरीके इंसाफ से है, हमारे साथ ज़्यादती हुई है, हमें पाकिस्तान तरीके इंसाफ का ही कंसिडर किया जाए और उसकी बेसिस पे हमें मखसूस नशस्तें अलॉट की जाएं। अलबत्ता उन सब का ये क्लेम था कि हमने अपनी आज़ाद मंशा से बला रगबत और किसी खौफ के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है और हमारी सियासी जमात आज से सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल होगी, और जो दरख्वास्तें उन्होंने कौमी असम्बली में या सूबाई असम्बलियों में गुजारी मुतलका स्पीकर साहिबान को, उन्होंने लिख के दिया और इलेक्शन कमीशन में उनकी एफिडेविट्स गए हुए हैं कि हमारा सियासी ताल्लुक, हम आज़ाद हैसियत में जीत के आए हैं और हमारा सियासी ताल्लुक जो है वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से है। एक और जो इंटरेस्टिंग चीज़ मुकदमे के दौरान सामने आई थी, और शायद इसी वजह से कुछ चीज़ें जो हैं वो उस सिमत में नहीं थी जा सकती, तो शायद अदालत ने मुनासिब समझा कि ये एक रास्ता हो सकता है जिससे उनको मज़ीद सीट्स जा सकती हैं, कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के आइन के मुताबिक कोई गैर मुस्लिम उस पार्टी का रुकन नहीं हो सकता। अब वो क्लेम करें अगर अकलीती नशस्तें तो ये बहुत बड़ी एक मुनाफकाना सी बात हो जाती है, तो वो भी मसला सामने था कि अब औरतों के नशस्तों पर तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का केस है या नहीं है ये अलग बात है, जो जमात अपने मंशूर के मुताबिक आइन के मुताबिक गैर मुस्लिमों को अपना रुकन तसव्वुर नहीं करती वो उनकी सीट्स कैसे लेगी, तो उस सूरत में शायद फिर जो एक नतीजा अखज़ होता है वो ये है कि शायद फिर ये रास्ता जो है वो ज़्यादा बेहतर रास्ता था, जिसमें बेशक इसमें जो आइन की तशरीह का एक प्रिंसिपल है उससे आगे जाके आइनी प्रोविजंस आर्टिकल 51 और आर्टिकल 106 में जो वाज़े लिखे हुए अल्फाज हैं उनकी बजाय एक नया मैकेनिज्म तजवीज़ किया गया है, और माजी में इसकी मिसाल हमको बहुत कम मिलेगी। आइन के आर्टिकल 51 में एक मैकेनिज्म मौजूद है कि जब इंतखाबात हो जाएंगे तो जो आज़ाद अराकीन जीत के आएंगे, जिस तरह के ये अराकीन थे,
वो ख़ुद इलेक्शन कमीशन में बज़रिया एक पार्टी के रजू करेंगे कि हम फलां पार्टी को ज्वाइन करते हैं, और उस पार्टी का हेड उनके जो डेक्लरेशंस हैं वो जमा कराएगा 3 रोज़ के अंदर अंदर। वो 3 रोज़ भी गुजर गए, वो डेक्लरेशंस आ गए, ये बात दुरुस्त है। अब उन सारे डेक्लरेशंस को किधर लेके जाएं, उन्होंने तो कहीं नहीं लिख के दिया हुआ इन प्रोसीडिंग्स में। आप सब ने, वो लाइव स्ट्रीमिंग हो रही थी, वो कभी आके 80 लोग खड़े नहीं हुए और उन्होंने नहीं कहा कि ये सुन्नी इत्तेहाद को उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, उन्होंने नहीं कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का निशान उनके पास नहीं था, लेकिन वो उम्मीदवार उन्हीं के थे और इसलिए सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खाते में डाली जाएँ। उनका तो तकाजा, अगर उनमें से कुछ लोगों ने कहीं ना कहीं पे बैठ के बात की तो उनका केस ये था कि हमारा सियासी ताल्लुक़ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से है, वही उनकी शनाख्त है, वही उनकी जमात हैं और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ये नशस्तें अलॉट की जाएँ। तो इसलिए ये एक दफ़ा फिर मैं समझता हूँ कि हम एक ऐसे दौराहे पे खड़े हैं जहाँ पे हमें महसूस होता है कि जो आइन की तशरीह करना तो अदालत का इख्तियार है, लेकिन ये मामला तशरीह से आगे चला गया है और ये लगता यूँ है कि जैसे आइन के आर्टिकल 51 और 106 को रीराइट कर दिया गया, उसमें नई चीज़ें लिख दी गई हैं जो कि बतौर स्टूडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मेरे लिए इसको समझना, इसको डाइजेस्ट करना मुश्किल नज़र आ रहा है। बाहर कैफ ये अदालत का एक हुक्म है और हमारी जो तरबियत की गई है और जिस तरह से हमें सिखाया गया है सबको कि अदालत के हुक्म के आगे सरे तस्लीम खम करें, लेकिन एक वकील होने की हैसियत से और एक ऐसी जगह पे होने की हैसियत से जिसका ताल्लुक बराह रास कानून और इंसाफ की फरहमी से है, मेरे लिए ये बात तकलीफ देह है कि जो शॉर्ट ऑर्डर की जो वर्डिंग है और जो उसका मतन है और जो उसका जिस्ट है वो आइन की प्लेन जो रीडिंग है, जो सादा तरीके से हम आइन पढ़ते हैं और हमें समझ आती है, उसके बरक्स है। तो एक बात तो ये, दूसरा ये मुझसे पूछा गया, बार बार सवाल आ रहा है कि क्या वफाकी हुकूमत इस पे नज़र सानी की अपील करना चाहती है। देखिए, अभी तक वफाकी हुकूमत के तमाम फ़ैसले काबीना में होते हैं और मेरे पास ये इख्तियार या अथॉरिटी नहीं है कि मैं काबीना के इजलास के बग़ैर ये कहूँ कि जी हाँ इस पे नज़र सानी होगी या होनी चाहिए। ये राय मैं महफूज रखता हूँ जो मैं काबीना में दूँगा। दूसरा, इसमें जो असल मामला है वो सियासी जमातों का है, जो हमारे हुकूमती इत्तेहाद में जमातें हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, और या जो हमारे दोस्त आजकल दूसरे बेंचेस पे हैं जमीयत उलमा इस्लाम, ये वो जमातें हैं जो अफेक्ट हुई हैं और जिनके अराकीन अफेक्ट हुए हैं इस फैसले से, जो कि नोटिफाई हो चुके थे, हलफ ले चुके थे, वो बैठे हुए थे असम्बलियों में सूबाई और कौमी में। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू को सामने रखते हुए ये सियासी जमातों के लिए ज़रूरी है कि वो फैसला करें कि कौन सी सियासी जमातें ये समझती हैं कि वो नज़र सानी में जाएँ और ना जाएँ। आइनी और कानूनी सवालात इसमें यकीनन ऐसे हैं कि वो कौन सी जुरिसडिक्शन एक्सरसाइज की गई है। अभी तक मैं ये भी समझने से कासर हूँ कि 185 में तो इस तरह की प्रेसिडेंट्स नहीं मिलती, 184 में भी काम है। अब 184 के अलावा 187 एक रह जाती है, लेकिन उसमें भी हमारी अदालत उज़्मा ने ख़ुद हमें कहा कि वो इस तरह के हालात में 187 भी एक्सरसाइज नहीं की जाती, उसके लिए जो ओरिजिनल लिस्ट है वो उस हवाले से उसके कुछ पैरामीटर्स तय किए गए हैं। तो बाकी तफसीली फ़ैसला आने तक मैं समझता हूँ कि मैं मज़ीद इस पर जो अपनी राय देना चाहूँगा या दे सकता हूँ वो बतौर वकील के या कानून और आइन के तालिब इल्म के, वो मैं अपना हक़ ज़रूर महफूज रखूँगा। मेरे अपने ज़ाती ख़याल में इस फैसले की वजह से बहुत सारी जो कन्फ्यूजन्स और सवालात हैं उन्होंने जन्म लिया है, और जो कानून को समझने और पढ़ने वाले लोग हैं वो इस पर कमेंट करते रहेंगे और एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है जो फ़िलहाल अगर आप बादी नज़र में बात करें तो उसमें क्लैरिटी नहीं है। मेरे नज़दीक जो सिंपल डिसीजन है जो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने अनाउंस किया और उन्होंने ये दरख्वास्तें डिसमिस की और उन्होंने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल इंटाइटल्ड नहीं है, वही बात जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने की और उन्होंने आखिर में ये कह दिया डिसमिस करते हुए, उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन इसे देख सकता है दोबारा खोल के केस में से क्या हो सकता है। बाहर कैफ डिसीजंस बेहतर अच्छे फ़ैसले वही होते हैं जिन पे लब कुशाई ना हो, जो आम फहम समझ में भी आते हों।
इसमें कुछ कानूनी और आइनी मुशगाफियाँ इस तरह की इन्वॉल्व हो गई हैं कि ये ज़ेर बहस रहेगा, इस पर लोग अपनी राय देते रहेंगे, जो आइन और कानून के तहत जो हमारा तनकीद का हक है वो भी हम एक्सरसाइज करते रहेंगे, जो कानूनी चारा जोई है वो सियासी जमातें अपनी अपनी जो उनकी मज से आमला है उसमें बैठ के इसका फैसला करेंगी। देखिए, मैं इस कॉन्स्टिट्यूशनल इशू को पॉलिटिक्स से मिक्स अप नहीं करूंगा। हुकूमत को तो कोई चैलेंज नहीं है क्योंकि 209 या 208 अराकीन की अक्सरियत जो है वो आज भी हुकूमत को सपोर्ट कर रही है, और आपने बजट इजलास में भी देखा कि बड़ी भरपूर अक्सरियत थी हुकूमती बेंचों के ऊपर जिन्होंने बजट पास करते हुए अपनी राय का इजहार किया और मनी बिल पास किया। कुछ चीज़ें हैं कि अगर हुकूमत का एक रिफॉर्म एजेंडा था कि वो आम आदमी तक इंसाफ की रसाई को बेहतर बनाने के लिए, या जो हम पे ये क्रिटिसिज्म किया जाता है कि हमारी जो जुडिशरी है वो जो वर्ल्ड रैंकिंग होती है मुख्तलिफ इंडिकेटर्स हैं उसमें उसका नंबर नीचे है, और उसके लिए बार बॉडीज़ और बहुत सी जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी कहती हैं कि जजेस की तकर्री और जजेस के एहतसाब के तरीक़ाकार जो है वो कामयाब नज़र नहीं आता, उसमें बहुत सारे सवालात उठते हैं, और इस बात का इजहार किया भी गया कि हकूमत के पास जब ये सारी सीट्स का मामला हो गया था तो पिशावर के इलेक्शंस के बाद जो सेनेट के इलेक्शंस होना थे उसके बाद जो है वो ये तवक्को की जा रही थी कि हकूमती इत्तेहाद बैठ के कुछ ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म करे जिसकी वजह से जो तो कुछ एनोमलीज़ हैं उनका भी खात्मा हो, और आम आदमी जिसके लिए कानून का निज़ाम और ये आइन और कवानीन बनाए गए हैं लिटिगेंट के लिए आसानियाँ पैदा हों, जो मुकदमात की फैसलों में ताखीर है वो किसी तरह से उस टाइम फ्रेम में आ सके, जो और बहुत सारे सारे चैलेंजेस दरपेश हैं जुडिशल प्रोसेसेस में उनको आसान बनाया जा सके, अकाउंटेबिलिटी के निज़ाम को मज़ीद बेहतर किया जाए। एक ही अदालत है, उसमें एक ही कॉरिडोर में एक जज साहब बैठे हुए हैं आला अदालत में, जो रोज़ 30 से 40 मुकदमात का फ़ैसला करके उठते हैं। उसके साथ वाले कमरा अदालत में एक जज साहब बैठे हैं जिनकी तबीयत में नज़ाकत ज़्यादा है, और वो 2 से 3 या 4 मुकदमात का फ़ैसला रोज़ करते हैं। तो क्या ये तज़ाद नहीं है? क्या इस पर भी एहतसाब नहीं होना चाहिए कि वो क्या ऐसे अवामिल हैं कि एक जज साहब उसी कमरा अदालत उसी जैसे कमरा अदालत उसी कॉरिडोर में बैठ के रोज़ 35-40 लोगों को इंसाफ फराहम करते हैं, और उनकी वो जो जान अटकी होती है 10-10 साल 8-8 साल से वो किसी फैसले पे पहुंच जाते हैं, और दूसरी अदालत में तारीख पे तारीख पड़ रही है, और हमारा आइन और निज़ाम कहता है कि जी नहीं, उनको पूछा नहीं जा सकता, उनको रिमूव नहीं किया जा सकता। शायद ये मिसकंडक्ट नहीं है? मेरे नज़दीक ये मिसकंडक्ट है, और इस पर बिल्कुल इस पर ऐसी कानून साजी होनी चाहिए कि अगर आप टैक्स पेयर से आपको मुराद दी जा रही हैं तो आपका ये भी फ़र्ज़ है कि आम आदमी जिसके लिए ये सारा निज़ाम खड़ा किया गया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उस काम को भूल के ज़्यादा एनर्जी जो है पॉलिटिकल पार्टीज़ की मुख्तलिफ सेगमेंट्स की अदालतों में लग रही है, और अदालतों को उलझा के रख दिया गया सियासी मुकदमात में, और कई डिसीजंस के हवाले से भी मुझे ये तकलीफ़ होती है कि शायद जो डिसीजंस हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल कंसिडरेशन से ज़्यादा पॉलिटिकल कंसिडरेशन पे आ रहे हैं, और मौजूदा डिसीजन भी एक इसी तरह का डिसीजन है जिसमें मुझे, स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ, मुझे ये महसूस होता है कि आइन तो बहुत सादा लफ्ज़ों में लिखा गया है, दोनों प्रोविजंस मैंने बारहा पढ़ी हैं, ये मैटर मैंने एक दफ़ा आर्ग्यू भी किया था, लेकिन जो फैसला देते हुए जो अक्सरियती राय है उनकी जो कंसिडरेशन है वो शायद सियासी माहौल के हवाले से ज़्यादा हैं, और जो सोशल मीडिया पे डिबेट्स चल रही हैं या टेली स्क्रीन्स के ऊपर जो चल रहा है
उनको सामने रख के, हालांकि जो हमें पढ़ाया सिखाया गया, जो हमें तरबियत की गई वो ये थी कि जो जजेस हैं वो सिर्फ और सिर्फ जो प्लीडिंग्स हैं उनको सामने रखते हुए आईन और कानून की, आईन और कानून की मंशा के मुताबिक फैसले करते हैं। और ये जो जुरिस्डिक्शन एक्सटेंड करने का मामला है और वो चीज़ें लिख देना, वो चीज़ें हुक्म में शामिल कर देना जो ना प्लीडिंग्स का हिस्सा हैं ना वो आईन में मौजूद हैं, वो मेरे लिए एक तकलीफ दह चीज़ है। उसका फ्यूचर अल्लाह बेहतर जाने जी। अब देखिए ना, इसमें भी वो असूलन तो केपी असेंबली के जो स्पीकर हैं और चीफ मिनिस्टर केपी के बारे में स्ट्रिक्चर्स आने चाहिए थे कि उन्होंने, बाकी पाकिस्तान में क्यों नहीं ये हुआ, उन्होंने जैसे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की दफ़ा स्पीकर साहब ने ढिटाई का मुजाहरा किया और उस वक्त के सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म ने भी हाउस बुलाने के लिए अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी ना कहीं और अदालत जाना पड़ा और बारहा अदालत को दस्तक देना पड़ी और फिर जाके अदालती हुक्म पे रात 12 बजे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की नौबत आई और वो भी वो असम्बली तोड़ के वो घर चले गए थे और दोबारा सिर्फ इस खौफ से कि कोई और कार्रवाई शुरू ना हो जाए वो सीट से उठ के चले गए नो कॉन्फिडेंस को डिसमिस करते हुए। पेशावर में भी ये सूरत हाल है कि वहाँ पर सैनट के इलेक्शन नामुकम्मल हैं। ये सारी जो कंट्रोवर्सी है ये सेनेट के इलेक्शंस के इर्द गिर्द घूम रही थी, उसका आज मैंने जिक्र कहीं नहीं देखा इस फैसले में। शॉर्ट ऑर्डर में मैं अदालत में नहीं था, अगर आप में से किसी की नज़र से गुजरा हो तो वो ज़्यादा बेहतर समझ सकते हैं कि वहाँ पे हाउस ऑफ फेडरेशन के जो आधे मेम्बरान हैं उनका इलेक्शन खटाई में पड़ा है। अब जो मैकेनिज़म दिया गया है वो ना इलेक्शन एक्ट में मौजूद है, वो ना कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में मौजूद है। बाहर कैफ ये अदालत का हुक्म है, ये इलेक्शन कमीशन देखेगा और दीगर इदारे देखेंगे। उसके तहत एक नई टाइमलाइन है कि 15 दिन एक होंगे, फिर उसके बाद 7 दिन होंगे, फिर उसके बाद पता नहीं और कितना टाइम लगता है। तो वो मामला भी घटाई में पड़ा हुआ नज़र आता है मुझे, और इनकम्प्लीट प्रोसेसेस जो हैं उन्हें जल्द से जल्द कंप्लीट होना चाहिए था और वो प्रायोरिटी होनी चाहिए थी। आपने सवाल करना था जी, देखें जो 63 आइन में लिखी गई और 63A में उसकी सज़ा तजवीज़ की गई, वो भी एक बड़ा मज़ेदार केस था। आप सब ने उसको देखा, हमने कहा कि ये रीराइटिंग हो गई, एक वो रीड इन हुआ था जिसमें कहा कि वोट डाला तो जाएगा लेकिन गिना नहीं जाएगा। अब मामला ज़रा उससे आगे चला गया है और आज के फैसले को अगर सामने रखा जाए तो अगर कोई मुनासिब तौजीह पैदा कर ली जाए तो शायद ये दोबारा कोई ऐसी सूरत भी हो कि जिन लोगों ने पॉलिटिकल पार्टीज़ के मैंडेट पे लोगों से वोट ले रखे हैं, निशान के तहत इलेक्शन लड़ा है, तो कहीं ये ना सूरत हाल कल को आ जाए कि जी अब उन्हें भी एक मौका दिया जाए कि वो दोबारा ख़ुद सोचें और वो फैसला करें कि एक दफ़ा हम आज़ाद रहेंगे और उसके बाद क्या करेंगे। बार कैफ ये उस तरह का संजीदा चैलेंज नहीं है, सोचने पर खौफ ज़रूर आता है कि कुछ भी मुमकिन है, लेकिन जहाँ तक हकूमत की स्टेबिलिटी का ताल्लुक है ये बात मैंने पहले भी की है और ये बात मैं दोबारा बतौर वज़ीर पार्लिमानी अमूर ये बात करना चाहता हूँ, क्योंकि जो पार्लियामेंट के अफेयर्स हैं हम वो ख़ुद देखते हैं। मेरी अभी चीफ व्हिप से भी बात हो रही थी, हकूमती इत्तेहाद के पास बड़ी वाज़े अक्सरियत मौजूद है कौमी असम्बली में और उन सूबाई असम्बलियों में जिनमें हमारी हकूमतें हैं, वो पंजाब हैं, बलूचिस्तान और सिंध का इन फैसलों के साथ कोई डायरेक्टली इस तरह से बहुत ज़्यादा कोई लिंक नहीं है, क्योंकि वहाँ पे कद का सीट्स थी जिनके बारे में ये पिटीशंस थी। लेकिन इस सारे के बावजूद पंजाब असेंबली में और कौमी असेंबली में जो पार्टी पोजीशन है उसमें कोई ऐसा वाज़े फ़र्क नहीं आएगा। इन गुजारिशात के साथ मैं आप दोस्तों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूं जी, आपने टाइम दिया। कि अभी जैसे कि सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पिटीशन फाइल की थी कि हमारे जो मखसूस अरकान हैं वो निशिस्ते में दी जाएं, लेकिन फैसला आज ये आया कि तहरीके इंसाफ जो है ये तमाम मखसूस निशिस्ते उनको दी जाए। इस कानून और आइन इसके मुतल्लिक क्या कहता है, जैसे कि आपने कहा कि अभी तफसीली फैसला आएगा, क्या हुकूमत इस पे परसू करेगी? और दूसरा सर ये कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो खुद सरबराह अहमद रजा साहब, उन्होंने खुद आज़ाद इलेक्शन लड़ा है,
तो किसके हवाले से कानून क्या कहता है, और अगर चले सुप्रीम कोर्ट ने बहाल कर दिया तो बड़ा दिल रख के हुकूमत तस्लीम कर ले उनको सियासी जमात? मेरे मुंह में आई बात है, कह देनी चाहिए। ये सवाल गंदम और जवाब चना है। बहुत शुक्रिया।